जोड़ा स्कूल प्री नर्सरी किड्स, कितनी ब्यूटीफुल बर्ड्स हैं आपके सामने। यस, बट ये बुक तो आपके घर पर भी है। सो प्लीज पेरेंट्स, बुक नेम माय फर्स्ट पिक्चर बुक एज यू ऑल नो, पेज नंबर 9। सो स्टार्ट दिस एक्टिविटी विद राइम्स। अपने बेबीज के साथ में ये एक्टिविटी आप जो है ये राइम के साथ शुरू करेंगे और इस पेज को दिखाते हुए करेंगे लाइक दिस। Chee chee choo choo, I am a free bird. I am a free bird, flying in the sky, flying in the sky. Free bird, I am. Free bird, I am. Live in the nest. So now show the picture of sparrow from the book. आपके सामने ये है sparrow की book. Tell the child Sparrows are brown and grey color, जैसे कि आप देख भी रहे हैं, brown and grey color. This is a beautiful bird, sparrow. They have short trails. They have short tails and small string beaks. ये देखेंगे. They have short tails. छोटी सी एक टेल है इनकी एंड स्मॉल स्ट्रिंग बीक्स, ये देखेंगे. सो मोस्ट स्पैरोज ईट सीड्स एंड स्मॉल इंसेक्ट्स. क्या खाते हैं ये? सीड्स और स्मॉल इंसेक्ट्स खाते हैं. स्पैरोज आर स्पेशल बर्ड्स एंड दे लिव इन नेस्ट. स्पैरोज जो होती हैं वो स्पेशल बर्ड्स होती हैं एंड दे लिव इन नेस्ट.